नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विद सागर यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जिस खबर का आप लोगों को काफ़ी बेसब्री से इंतजार है दोस्तों, जेएसएससी ने आखिरकार पंचायत सचिव का कंप्यूटर स्किल टेस्ट का मॉडल क्वेश्चन सेट दोस्तों अपलोड कर दिया गया है और साथ में दोस्तों हिंदी टाइपिंग का मॉक टेस्ट का लिंक भी एक्टिवेट कर दिया गया है दोस्तों। तो ये जानकारी आपका जेएसएससी की तरफ से 13 अप्रैल 2019 को अपडेट किया गया है दोस्तों। उसी के बारे में पूरी डिटेल में आप बताऊंगा इस वीडियो में दोस्तों कि किस तरह से आप मॉडल सेट को देख सकते हैं और किस तरह से हिंदी टाइपिंग का प्रैक्टिस कर सकते हैं पंचायत सचिव वाले दोस्तों। दोस्तों, जैसा कि भी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये जेएसएससी का भी ऑफिशियल साइट है। आपको यहाँ पे आना होगा और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा दोस्तों। आप वहाँ से इस पेज पे डायरेक्ट आ सकते हैं। वहाँ पे आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको नीचे जाना है और व्यू ऑल वाले पे क्लिक करना है दोस्तों। उस पर क्लिक करने के साथ ही आप एक नए पेज पे पहुँच जाएंगे और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों हिंदी टाइपिंग टेस्ट लिंक एंड मॉडल क्वेश्चन फॉर कंप्यूटर टेस्ट। ये आपका पंचायत सचिव का मॉडल क्वेश्चन सेट और मॉक टेस्ट का लिंक यहाँ पे दे दिया गया है। इस पर क्लिक करके आप एक नए पेज पे पहुँच जाएंगे दोस्तों और यहाँ पे डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के साथ ही आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं दोस्तों, दो ऑप्शन खुला हुआ है, मॉडल क्वेश्चन फॉर सीपीटी और लॉगिंग फॉर टाइपिंग प्रैक्टिस टेस्ट। प्रैक्टिस करना चाहते हैं मॉडल क्वेश्चन पेपर के कंप्यूटर स्किल टेस्ट में एमएस वर्ड में, एमएस पावर पॉइंट में और एमएस एक्सेल में किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे क्लिक करके आप अपना मॉडल क्वेश्चन सेट देख सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं इस पीडीएफ को। दोस्तों, पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न नंबर 1 लिखा हुआ है। अंक आपको इसके लिए 25 अंक दिए गए। निम्नलिखित अनुच्छेद को एमएस वर्ड में टाइप करने हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप प्रैक्टिस सेट का प्रयोग प्रैक्टिस कर रहे होंगे उसी तरह के आपको वहाँ भी मॉडल क्वेश्चन पेपर में भी देखने को दिया जा रहा है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ज़्यादा टाइप नहीं करना है, ज़्यादा वर्ड के आपको पैसेज नहीं दिया जाएगा। छोटा पैसेज है दोस्तों, आपको इसे एमएस वर्ड में टाइप करना है। और प्रश्न नंबर 2 में दोस्तों सिंपल सा आप एक एमएस एक्सेल का चार्ट तैयार करना है दोस्तों, जिसमें आपको कुल प्राप्तांक और प्रतिशत फाइंड करके यहाँ पे आपको फाइंड करना है दोस्तों। आप यहाँ पे सारा इंस्ट्रक्शन भी दिया गया है कि किस तरह से आपको सारा चीज़ करना है। और पावर पॉइंट में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं एमएस पावर पॉइंट में 4 स्लाइडों का उपयोग करना है। और दोस्तों पहले स्लाइड में आपको सिर्फ स्वागतम लिखना है। दूसरे स्लाइड में दोस्तों जो एमएस वर्ड में जो अनुच्छेद लिखा हुआ है उसे आप पेस्ट करके यहाँ पे दूसरे स्लाइड में आपको लिखना है। तीसरे स्लाइड में आपको एमएस एक्सेल में डाटा के अनुसार आपको पाई चार्ट और या फिर आप बार चार्ट बना सकते हैं। जो एमएस एक्सेल में जो आंकड़ा दिया गया दोस्तों प्राप्तांक और प्रतिशत कुल प्राप्तांक वगैरह सब्जेक्ट वाइज का, उसे आप पाई चार्ट में तैयार कर सकते हैं दोस्तों। और चौथे स्लाइड में आपको सिर्फ और सिर्फ धन्यवाद लिखना है। और दोस्तों प्रश्न नंबर 4 में आप उपर्युक्त तीनों प्रश्नों के उत्तर तैयार करने के बाद ईमेल के माध्यम से इसे दिए गए पते पे भेज दें। दोस्तों ये सिंपल सा आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट में सिंपल सा प्रश्न पूछे जाएंगे दोस्तों, जैसा कि आप प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं। तो ये जेएसएससी की तरफ से 13 अप्रैल को दोस्तों इसका कंप्यूटर स्किल टेस्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पे अपडेट कर दिया गया है जेएसएससी की वेबसाइट पे दोस्तों। आप अगर देखना चाहते हैं कि हिंदी टाइपिंग वाले किस तरह से अपना टाइपिंग टेस्ट का प्रैक्टिस कर सकते हैं दोस्तों, तो दोस्तों आपको वहीं पे उस पेज पे आना होगा और वहीं पे आप देख सकते हैं नीचे लॉगिंग फॉर टाइपिंग प्रैक्टिस सेट। इस पर क्लिक करके दोस्तों आप नए पेज पे पहुंच जाएंगे और यहाँ पे आप अपना सिंपल सा इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करके आप अपना टाइपिंग टेस्ट का प्रैक्टिस भी कर सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह से आप पंचायत सचिव के लिए टाइपिंग टेस्ट और मॉडल क्वेश्चन पेपर जेएसएससी के द्वारा अपलोड कर दिया गया है। आप अपना टाइपिंग टेस्ट में प्रैक्टिस कर सकते हैं और कंप्यूटर स्किल टेस्ट का भी प्रैक्टिस कर सकते हैं दोस्तों। आने वाले वीडियो में मैं आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ लॉगिन करके आपको बताऊंगा कि किस तरह से पैराग्राफ दिए गए हैं। क्या ज़्यादा हार्ड वर्ड वाले पैराग्राफ को टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए यहाँ हिंदी टाइपिंग में दिया गया है या फिर कैसे पैसेज है, ये सारी डिटेल मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगा दोस्तों। तो इसके लिए आप इस चैनल को जरूरी सब्सक्राइब करें। इसी तरह के अपडेट पाने के लिए जेएसएससी से पल के अपडेट पाने के लिए इस चैनल को आप जरूरी सब्सक्राइब करें दोस्तों। आपके स्क्रीन पे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन होगा दोस्तों, उसे क्लिक कर दें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दोस्तों, ताकि अपडेट आपको सही समय पे सबसे पहले मिल सके। उम्मीद करता है दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ इसे लाइक जरूर करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।